आप दो ना। आप दो ना। आप दो ना। तो हेलो गाइस, तो अभी तुमने शॉटगन का स्किन तो देख लिया होगा गाइस। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि कब आने वाला है और इसका कंफर्म डेट क्या है। तो इसका कंफर्म डेट है 7 जनवरी, ठीक है। पता नहीं कहाँ पे आएगा, पर 7 जनवरी के दिन आने वाला है। तो आप चौथा भी देख रुको सकते जरा, सबर करो। आप दो ना। लाइक और सब्सक्राइब। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब मार के जाना, ऐसा वीडियो आगे आएगा।